कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल ठीक होंगे और बिल्कुल स्वस्थ भी होंगे। स्टूडेंट्स, एज यू नो दैट राइट नाउ यू आर स्टेइंग एट योर होम एंड यू आर ट्राइंग टू फाइट विद द कोविड-19। यू आर फॉलोइंग द रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑफ द कोविड। बट स्टूडेंट्स, कैन यू जस्ट इमेजिन दिस कोविड-19 गिव्स यू अ वन काइंड ऑफ a precious time for you. You can use this precious time to upgrade yourself, to enhance yourself. Okay? So, with this motive, with this wish, let me introduce myself. This is Virendra, your information technology teacher, and I am here to give you the most important lecture on the Java programming. Students, as you see that, right now, unit number 3, this is going on, and the name of the unit is Fundamentals of Java Programming, right? And what concept is going on? The concept is object-oriented programming, right? And this video belongs to class 11 and 12, right? So students, right now I'm going to start this class, but before starting the class, I just want to give you the name of the topic. What topic is going to be run in this video, right? So the topic is getter and setter method, right? Getter and setter method, right? Students, as you know that methods are two types. Number one, user defined methods, and number two, predefined methods. So right now, in the previous video, you have watched about constructor, and after the constructor, you have studied about the access modifier, like public, private, and protected, right? And default also. And in this video, this is the part of your class design. As I have already told you, In class design, three topics are there. Number one, constructor. Number two, access modifier. And number three, getter and setter method. Right, student? Class, in the class design, we have completed constructor. Second, access modifier, this is also completed. Right now, in this video, getter and setter method. This video we will going to complete. Okay? So right now, this is the one kind of predefined methods. And by using these kind of predefined methods, we can use to access the data members and member function. Students, one more thing. As you know that if you are declaring the class members as a private, or maybe you are using your member function as a private member, then what will happen? You never access, or you can say you not able to access your data member from the outside the class. So suppose if there is a circumstances come, or if there is a necessity to access the particular data members from the outside the class, what you will do? Yes, what you will do? So the answer of this question is getter and setter method. By using this method, you can give the control access to the different members, different functions, so that you can access the private member as well. So how can you do that? Okay, we'll try to understand in this video, right? So right now I'm coming with our laptop screen to give you the practical demonstration as well as related to theory classes also, so that you can have the better understanding about this thing. Okay, so what are you waiting for? What are you waiting for? Please come to my laptop. Okay. Now I'm going to start the class.
first of all, let me remind you, in the last few classes, we have started a topic. The topic name is class design. Inside the class design, there are three subtopics are there. Number one, constructor. Number two, access modifier. And number three, getter and setter method. So few seconds back in the intro part, you have seen that in this video, what we have going to study. Yes, definitely, we are going to study getter and setter method. Okay, so without wasting any of the time, now I'm going to give you a little bit theory and then we'll start the practical demonstration for the same, right? Now, you are on my laptop screen, and in this laptop screen, this is your electronic book, right? And this is the little bit of theory just I want to explain here, and then after, for a better understanding, we'll have the practical demonstration. So first of all, as you know that the data members, or if you talk about the member function, if it is declared private, then it can't be accessed from the outside the class. I'm sure you are already knowing about this. Now, is there any method, is there any process to access the private data member? Yes, definitely. We are already having the one process here, and by using that process, we can access the private data members. There are two methods. Number one, if you are using a private data member, then you have to declare a different member function, and that member function would be the public member function, right? By using that public member, you can say a public member function, you are able to access the private data members from the outside the class also. It means that what you are doing, you are accessing the private data member with the help of a mediator. A mediator is public member function. Ek public member function hai jiski help se private data members ko hum access kar sakte hain. This is known as method number one. Okay, main aapko ye cheez karke bhi dikhaunga aapko main isi video mein. Ab hum baat karte hain method number two ki. मेथड नंबर टू में है आपका बाय यूजिंग द गेटर एंड सेटर मेथड. इस मेथड की हेल्प से हम प्राइवेट डेटा मेंबर्स को भी क्लास के बाहर से एक्सेस कर सकते हैं हम. ओके, चलिए देखते हैं क्या लिखा हुआ है. प्राइवेट डेटा मेंबर ऑफ द क्लास कैन नॉट बी एक्सेस आउटसाइड द क्लास. हाउएवर, यू कैन गिव कंट्रोल एक्सेस टू डेटा मेंबर आउटसाइड द क्लास थ्रू गेटर एंड सेटर मेथड. ये बहुत ही इम्पोर्टेंट लाइन है, मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ. मैं ये जो लाइन है यहाँ पर, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट लाइन है. ये क्या लिखा है यहाँ पर, यू आर ट्राइंग टू गिव द कंट्रोल एक्सेस टू द डेटा मेंबर. आप जो एक्सेस है, जो एक्सेस कंट्रोल है, वो आप दे रहे हैं किसी डेटा मेंबर को, ठीक है. और जब डेटा मेंबर को आप कंट्रोल एक्सेस दे रहे हैं, ये जो देने वाला जो काम है, ये गेटर और सेटर मेथड से ही होगा, ये राइट. तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा कि आप अपने कंट्रोल एक्सेस को किसी और को दे करके भी, किसी और मेंबर फंक्शन को दे करके आप उस चीज़ को एक्सेस कर सकते हैं आप, ठीक है. चलिए आगे देखते हैं. अ गेटर मेथड, ठीक है. अब देखिए गेटर मेथड में क्या होता है, गेटर जो मेथड है उसके में क्या होता है. अ गेटर मेथड रिटर्न्स द वैल्यू ऑफ अ डेटा मेंबर. इसको आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि जब हम एक मेंबर फंक्शन बनाएंगे गेटर मेथड के लिए, तो वो जो गेटर मेथड होगा वो वैल्यूज को रिटर्न करेगा, ठीक है. अच्छा, और जब हम सेटर मेथड की बात करते हैं तब देखिए क्या लिखा है. वी डिफाइन द सेटर मेथड, वी डिफाइन द सेटर मेथड बट कंट्रोल द प्राइस इज सेट एंड डू नॉट अलाउ अ बुक प्राइस बिकम लोअर देन 100. ये जो एग्जांपल दे रखा है ये इसी के बारे में कह रखा है बस. लेकिन मैं यहाँ पर सेटर मेथड के बारे में आपको बता दूँ यहाँ पर, कि सेटर मेथड में क्या किया गया है यहाँ पर, कि यहाँ पर एक मेंबर फंक्शन बनाया गया, और मेंबर फंक्शन बनाया गया, पब्लिक बनाया गया इसे, और उसकी हेल्प से
आप प्राइवेट मेंबर्स को एक्सेस करेंगे, यानी कि वैल्यूज को पहले आप सेट करेंगे आप बाय यूजिंग द सेटर मेथड। सेटर मेथड की हेल्प से वैल्यूज को सेट करेंगे और गेटर मेथड की हेल्प से आप वैल्यूज को रिटर्न करेंगे आप, ठीक है। तो यही काम आप यहाँ पर करना है, ठीक है। हम जो अपना कंट्रोल एक्सेस की बात कर रहे हैं देने की, ये कंट्रोल एक्सेस केवल और केवल गेटर और सेटर मेथड की हेल्प से हो पाएगा। सेटर मेथड केवल वैल्यूज को सेट करने के लिए है, गेटर मेथड केवल वैल्यूज को रिटर्न करने के लिए है। जब हम वैल्यूज को सेट करेंगे तो आर्गुमेंट्स को जरूर पास करेंगे हम, लेकिन जब हम गेटर मेथड का यूज करेंगे तो आर्गुमेंट को पास नहीं करेंगे, केवल वैल्यूज को रिटर्न करेगा, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करता हूं यहां पर, ये देखिए थोड़ा एक छोटा सा एग्जांपल दे रखा है, इस एग्जांपल को आप प्रैक्टिस करिएगा और मैं आपको यहां पर एक बहुत ही अच्छे तरीके से एक एग्जांपल के जरिए मैं समझाने की कोशिश करूंगा मैं, ठीक है। तो इतना ही है गेटर और सेटर मेथड में, ठीक है, गेटर और सेटर मेथड में इतना ही है, ठीक है। तो अब हम चलते हैं अपने जावा स्क्रीन पे, जहाँ पर हम प्रोग्राम्स को करके देखेंगे हम, ओके। सो विदाउट वेस्टिंग एनी अदर टाइम लेट्स कम टू द स्क्रीन। सो स्टूडेंट्स, दिस इज योर जावा नेटबीन्स स्क्रीन एंड इन दिस स्क्रीन आई एम गोइंग टू क्रिएट वन ऑफ द न्यू क्लास हियर। सो आई एम जस्ट गोइंग टू हैव अ राइट क्लिक, गो टू द न्यू एंड आफ्टर दैट चूजिंग द जावा क्लास, right? So right now it is asking for the name of the class. I'm writing here laptop 1, and after that click on finish. So within few seconds it will be open now with the default coding. So you can remove this coding by default coding, and right now you are having one simple class. The name of the class is laptop 1, right? So right, what we are going to do that, right now we are trying to access that if you are declaring the private data member, then how can we access that member, okay. This is the method number 1. इस समय मैं आपको method number 1 आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले क्या करते हैं, एक private data member को declare करते हैं private, और private के बाद मैंने एक value ले ली यहाँ पर int, और int जो वैल्यू है यहाँ पर ले ली मैंने b इक्वल टू 20, ठीक है, सेम कॉल, ठीक है, एक वैल्यू यहाँ पर डिक्लेयर कर दी। और ये जो वैल्यू है ये एक तरह का डेटा मेंबर है, ये एक तरह का डेटा मेंबर है ये। अच्छा, प्राइवेट डिक्लेयर करने के बाद अब हम चूंकि इन वैल्यू को एक्सेस करना चाहते हैं, सो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक पब्लिक फंक्शन डिक्लेयर करने जा रहे हैं। मैंने लिखा पब्लिक, पब्लिक के बाद यहां मैंने लिखा है यहां पर इंट, ठीक है, इंट के बाद एक फंक्शन का नाम लिख लेते हैं, जैसे मैंने लिखा है डिस्पेल, और यहां मैंने ऐसे ब्रैकेट लगा दिया। ब्रैकेट लगाने के बाद अब यहां पर हम कर्ली ब्रैकेट्स ओपन कर लेंगे हम, ओके। चलिए कर्ली ब्रैकेट ओपन हो चुका है, अब हम यहाँ पे लिखते हैं एक चीज़, हम प्रिंट लेंगे यहाँ पर, मैंने लिखा इस तरीके से, ठीक है, शॉर्टकट है ये, और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं लैपटॉप क्लास बी इक्वल टू, और यहाँ पर हम प्लस बी लिख देते हैं, ठीक है, क्लियर हुआ यहाँ तक। अच्छा, इतना करने के बाद अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक और हम क्लास बनाने जा रहे हैं यहाँ पर, और एक और क्लास बनाने के बाद हम फिर उसको एक्सेस, उसके जो मेंबर्स को एक्सेस करने की कोशिश करेंगे हम, ठीक है। चलो देखते हैं हम किस तरीके से हम क्लास को यहाँ पर हम क्रिएट करेंगे हम, ठीक है स्टूडेंट। एक नए क्लास को क्रिएट करने के लिए, और ये भी हमें इस बात का ख्याल रखना है कि पैकेज डिफरेंट हो, ठीक है, इस चीज़ का भी हमें ख्याल रखना है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस चीज़ पर राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे,
और न्यू पे जाने के बाद यहाँ देखिए लिखा है जावा पैकेज। यहाँ पर अपने पैकेज का नाम देंगे हम, ठीक है, जो भी नाम देना चाहें, जैसे मैंने यहाँ नाम दे दिया यहाँ पर यहाँ मैंने एक नाम दे दिया एडिशन और उसके बाद मैंने फिनिश कर दिया। देखिए यहाँ पर इस जगह पर एक यहाँ पर पैकेज क्रिएट हो गया। अब इस पैकेज के अंदर जावा की फाइल्स को क्रिएट करना है तो इसको पहले सेलेक्ट कर लेंगे और सेलेक्ट करने के बाद राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे और यहाँ सेलेक्ट करेंगे हम जावा क्लास। ठीक है, क्लास का कोई नाम दे देते हैं, क्लास का कोई नाम दे देते हैं, जैसे यहाँ पर आप नाम दे देते हैं आप, ठीक है, कोई भी नाम दे दीजिए आप। देने के बाद फिर हम यहाँ पर फिनिश कर देंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, सो स्टूडेंट्स आई होप यू आर एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू डिलीवर विथ यू। ओके, आप देखिए यहाँ पर एक पैकेज का नाम आ गया यहाँ पर और उसके अंदर आप जो जावा की प्रोग्राम बनाना चाह रहे हैं वो आ गया यहाँ पर। ठीक है, सो ये जो प्रोसेस है यहाँ पर पैकेज को कैसे क्रिएट करना है और पैकेज क्रिएट होने के बाद किस तरीके से अब आपको यहाँ पर जो जावा के जो प्रोग्राम्स हैं कैसे बनाने हैं वो आपने यहाँ समझ लिया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम। सो स्टूडेंट्स राइट नाउ आई हैव क्रिएटेड वन पैकेज एंड द नेम ऑफ द पैकेज इज पैकेज वन। एक मैंने पैकेज बना रखा है पैकेज वन, इसमें एक क्लास है लैपटॉप के नाम से, मैंने पहले लैपटॉप वन के नाम से बनाया था उसको मैंने हटा दिया है और एक नए सीरीज से मैंने आपको प्रोग्राम आपके लिए बनाया है यहाँ पर। प्राइवेट एंड बी इक्वल टू 20, ये प्राइवेट मैंने बता दिया है। एक इस चीज़ को एक्सेस करना चाहते हैं हम तो पब्लिक एंड डिस पीएल ये एक मेंबर फंक्शन बनाया है और कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर मैंने लिखा रिटर्न बी, ये जो क्या करेगा वैल्यू को रिटर्न करेगा ये। ठीक है, मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ, मैंने क्या किया है यहाँ पर, सबसे पहले एक प्राइवेट डेटा मेंबर को डिक्लेयर कर दिया है यहाँ पर और यहाँ पर एक यूज़र डिफाइंड जो मेथड्स होते हैं वो मैंने यहाँ डिक्लेयर कर दिया है। ठीक है, आपको मैं एक बार रिमाइंड कर दूँ मैं कि यहाँ पर हम ये सीख रहे हैं यहाँ पर कि एक प्राइवेट डेटा मेंबर को हम किस तरीके से एक्सेस करते हैं हम। ठीक है, क्लास के बाहर जा करके। ठीक है, और जब ये मेथड वन हमारा फिनिश हो जाएगा तो फिर हम मेथड टू पे आएंगे हम। ओके स्टूडेंट्स, नाउ सो राइट नाउ आई होप द फर्स्ट प्रोग्राम इज वेरी मच क्लियर टू यू। राइट, सो नाउ आई एम गोइंग टू हैव वन मोर क्लास इन द सेम पैकेज बट द नेम ऑफ द क्लास इज डिफरेंट। ओके, सो आई हैव ऑलरेडी मेड फॉर यू, लेट मी मेक इट क्लियर विद यू। सी दिस वन, सी द पैकेज नेम इज वन, पैकेज वन, इन द नेम ऑफ द क्लास इज मोबाइल। आई हैव टेकन द डिफरेंट वैल्यू, इन द प्रीवियस लैपटॉप क्लास आई हैव टेकन द बी इक्वल टू 20 एंड राइट नाउ आई हैव टेकन हियर ए इक्वल टू 10। राइट, इन दिस आई हैव जस्ट क्रिएटेड वन यूजर डिफाइंड मेथड दैट इज दिस पीएम। राइट, एंड इन साइड द कर्ली ब्रैकेट आई हैव रिटन हियर वन ऑफ द ऑब्जेक्ट ऑफ लैपटॉप। ध्यान रहे, यहाँ पर इस वाले क्लास के अंदर जो लैपटॉप आपने बनाया है उसका हम एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें डिस्प्लेल जो मेंबर फंक्शन है उसको एक्सेस करना है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट वन ऑब्जेक्ट जो हम क्रिएट कर रहे हैं वो हम लैपटॉप की जो फाइल क्लास बनी हुई है उसके लिए कर रहे हैं हम। क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि हम जो यूजर डिफाइंड मेथड है डिस्प्लेल के नाम से उसको एक्सेस करेंगे हम। ठीक है, पैकेज नंबर वन में ही रह करके। तो यहाँ देखिए मैंने लिखा है लैपटॉप OBJL इक्वल टू न्यू लैपटॉप। अब यहाँ पर system.out.println और यहाँ मैंने लिख दिया है इस तरीके से। ये आपके लिए एक नई चीज़ है, ये मैं आपको थोड़ा डिटेल बता देता हूँ आपको मैं इसके लिए। ये जो आपका हाईलाइटेड पोर्शन है ये देखिए ध्यान से। अब सबसे पहले क्या है, पैरेंथेसिस है, पैरेंथेसिस में मैंने लिखा ए यानी कि ए इक्वल टू 10 यहाँ आ जाएगा प्लस OBJL.DSPL। ठीक है, OBJL यानी कि ये OBJ1 हमारा क्या है, OBJL ये फंक्शन का नाम है, ये डॉट लगा है क्योंकि मुझे एक्सेस करना है और DSPL मैंने डायरेक्ट मैंने यही लिख दिया। ठीक है, और पैरेंथेसिस से अपने आप क्लोज कर दिया। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, डायरेक्टली हम प्रिंट कर रहे हैं हम यहाँ पर वैल्यूज को। अब ओवरऑल देखा जाए ए की वैल्यू 10 है, बी की वैल्यू यहाँ पर एक्सेस हो जाएगी तो 10+20=30 आंसर आपका आना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, सो ये हमारे दो क्लासेस बन गए। अब हम बात करेंगे एक और क्लास की जो कि हम दूसरे पैकेज में बनाएंगे। अभी तक दो हमने क्लासेस बनाए हैं, दोनों ही क्लासेस हमारे एक डिफरेंट डिफरेंट
पैकेज एक सेम पैकेज में है, डिफरेंट पैकेज में नहीं है वो। अब हम बात करते हैं कैसे क्रिएट करना है। देखिए मैंने एक और पैकेज नंबर टू हमने बना रखा है, और पैकेज टू में एक कंप्यूटर डॉट जावा के नाम से प्रोग्राम है एक, ये रहा। इसमें सी इक्वल टू मैंने 30 ले लिया है, पब्लिक है ये, ठीक है। और यहाँ पर पब्लिक वॉइड डिस पी सी, और यहाँ पर मैंने सी को प्रिंट ले लिया है, बस इतना ही किया है। तो ओवरऑल मैं एक बार समराइज कर दूँ मैंने क्या किया है यहाँ पर। टोटल मैंने तीन क्लासेस बनाई यहाँ पर, एक है लैपटॉप में, दूसरा मोबाइल, और तीसरा कंप्यूटर। कंप्यूटर पैकेज नंबर टू में है, लैपटॉप और मोबाइल पैकेज नंबर वन में है, ठीक है। लैपटॉप में मैंने क्या किया है, केवल ए की वैल्यू को मैंने बस रिटर्न ले लिया है, ठीक है। और यहाँ पर ध्यान रहे मैंने बी की वैल्यू को रिटर्न, जो मुझे एक्सेस करना है, ठीक है, बी को मुझे एक्सेस करना है। तो बी को एक्सेस करने के लिए मैंने एक क्या बनाया, यूज़र डिफाइंड मेथड मैंने यहाँ बना दिया। अच्छा, इसके बाद अब हमने मोबाइल में क्या किया है, यहाँ पर मोबाइल में मैंने क्या किया है, केवल दो नंबर्स को जोड़ने की कोशिश की है यूजिंग यूजर डिफाइंड मेथड, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं किस तरीके से अब हम इस उन सबको एक्सेस करेंगे। कारण ये है कि अभी तक तो आपने मेन फंक्शन तो बनाया नहीं, जब तक मेन फंक्शन मिलेगा नहीं प्रोग्राम आपका कंपाइल होगा नहीं, ठीक है। सो हम क्या करते हैं, एक मेन फंक्शन क्रिएट करेंगे, और मेन फंक्शन क्रिएट करने के बाद सबको बारी बारी हम कॉल करेंगे, ठीक है, डॉट ऑपरेटर की हेल्प से। तो मैंने क्या किया, एक मैंने पैकेज थ्री लिया, पैकेज थ्री मैंने क्रिएट किया, और पैकेज थ्री में यहाँ देखिए आप मैंने सेलेक्ट कर रखा है लेफ्ट हैंड साइड में, ऐसे सेलेक्ट किया है, और यहाँ पर मैंने एक बार राइट क्लिक, यहाँ पर आप मैंने ऐसे क्लिक किया, और यहाँ पर एक मैंने फाइल बना रखा है it.java के नाम से, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ विशेष बातों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। देखिए पैकेज थ्री ये तो ऑटोमेटिकली आपका लिखा हुआ आएगा। अब आपको बताना चाहूँगा मैं कि यहाँ पर जो पैकेज वन है, पैकेज टू है, ये दोनों अलग अलग पैकेज हैं। जब तक आप उसको इम्पोर्ट नहीं करेंगे आप यहाँ पर, तब तक को आपका प्रोग्राम रन नहीं हो पाएगा। तो मैंने क्या किया, पैकेज वन को, जो पैकेज वन है इसको यहाँ पर मैंने इम्पोर्ट कर लिया, पैकेज वन को मैंने क्या कर लिया, इम्पोर्ट कर लिया, ठीक है। अब पैकेज वन को इम्पोर्ट करने के बाद क्लास आपको आपका बना हुआ है, मेन फंक्शन यहाँ पर है, और मैंने एक मोबाइल जो हमारा, क्योंकि देखिए यहाँ पर हम अब हम क्या करेंगे, मोबाइल डॉट जावा, इसमें सारे जो मेन आपका प्रोग्राम आपका बना हुआ है इसको एक्सेस करेंगे हम, ठीक है। तो मोबाइल obj-m न्यू मोबाइल, और यहाँ पर इसको हम डिस pm को हमने एक्सेस कर लिया, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या चीज़ है, मोबाइल डॉट जावा में देखिए क्या चीज़ है, यहाँ पर देखिए a वैल्यू है, और ये जो डिस pl वैल्यू है, ये डिस pl हमने क्रिएट किया था कहाँ पर, लैपटॉप में क्रिएट किया था, ठीक है, लैपटॉप में क्रिएट किया। तो हम क्या कर रहे हैं, इनडायरेक्टली हम क्या करें, एक मीडिएटर की हेल्प से b की वैल्यू को हम एक्सेस कर रहे हैं, ठीक है। तो अब हम इसीलिए यहाँ पर मोबाइल, ठीक है, ये जो हमारा एक जो क्लास बनी हुई है उसी का हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, और उस ऑब्जेक्ट को हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं प्रोग्राम को रन करेंगे, यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करने के बाद क्लिक करेंगे रन फाइल पे। अब हम वेट करते हैं, जस्ट वेट फॉर फ्यू सेकेंड, सी आंसर आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ लिखा है मोबाइल क्लास पैकेज वन ए और इक्वल टू 30, ठीक है। सो ये रहा मेथड आपका, जिसमें कि आपने प्राइवेट डेटा मेंबर को एक मीडिएटर की हेल्प से आपने एक्सेस किया। ओके स्टूडेंट्स, नाउ इट्स टाइम टू कम मेथड नंबर टू, जिसमें कि हम गेटर और सेटर मेथड को डिटेल से समझेंगे हम। ओके ओके स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने आपको बता रखा है कि गेटर जो मेथड है इसे बनाने के लिए आपको एक क्लास बनाना पड़ेगा, ठीक है। सेटर एक मेथड है, उसके लिए भी एक क्लास बनाना पड़ेगा। फिर जब क्लास ये बन जाएगी, ठीक है, जब ये दोनों क्लास बन जाएगी, फिर आप गेटर के नाम से या फिर आप गेटर मेथड को बताने के लिए कोई ना कोई यूज़र डिफाइंड मेथड का आप हेल्प लेंगे, और उसको हेल्प लेने के बाद फिर आप आगे बढ़ेंगे। आप मैं आपको फिर से रिपीट कर दूँ मैं कि सबसे पहले क्या करेंगे, आप एक क्लास बनाएंगे आप, ठीक है। क्लास बनाने के बाद फिर आप यूज़र डिफाइंड मेथड की हेल्प से पहले एक मेंबर फंक्शन बनाएंगे, और उस मेंबर फंक्शन में आप उसको जो पैरामीटर्स हैं वो पास करने के बाद वैल्यूज़ को सेट कर देंगे आप, ठीक है। सो इस चीज़ को मैं डिटेल बताने के लिए मैं आपको अपने अब प्रोग्राम की तरफ ले चलता हूँ मैं। ओके चलिए देखिए, सबसे मैंने क्या किया, सबसे पहले एक मैंने क्लास बनाया, क्लास का नाम है प्लेयर, ये देखिए मैंने बना रखा है यहाँ पर आपके लिए ऑलरेडी,
ये देखिए ऑलरेडी मैंने यहाँ बना रखा है, ठीक है। और जहाँ तक मैं बताऊँ आपको मैं कि जब हम प्लेयर नाम से क्लास बनाएंगे हम, ठीक है, सो एक हम सबसे पहले एक नाम को हम जस्ट प्रिंट करना चाहते हैं हम, ठीक है, यूजिंग गेट नेम और सेट नेम की हेल्प से, ठीक है, यानी गेटर और सेटर मेथड की हेल्प से। तो सबसे पहले क्या करेंगे, प्लेयर के नाम से क्लास बनाया, क्लास बनाने के बाद अब क्या करेंगे यहाँ पर, प्राइवेट स्ट्रिंग नेम, एक आपने क्या किया, एक आपने वेरिएबल डिक्लेयर किया जो स्ट्रिंग टाइप का है और वो उसका जो एक्सेस मॉडिफायर है वो है प्राइवेट, ठीक है। अच्छा अब आप क्या चाहते हैं आप कि आप इसी वेरिएबल को जो आपने नेम आप बनाया है उसको जो प्राइवेट में डेटा मेंबर उसी को आप एक्सेस करना चाहते हैं। सो एक्सेस करने के लिए सबसे पहले क्या किया आपने, एक आपने यूजर डिफाइंड मेथड बनाया जिसका नाम रखा आपने सेट नेम, ठीक है। ध्यान रहे एक सेट नेम, एक आपका ये प्री डिफाइंड कीवर्ड है ये, ठीक है, जो कि आपको यहाँ पर मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर जो सेट वर्ड है ये हमेशा स्मॉल लेटर में लिखेंगे और जो गेट है वो भी स्मॉल लेटर में लिखेंगे, ठीक है। जैसे आपको लिखना है गेट प्राइस तो एस ई टी ये स्मॉल में रहेगा, फिर इसके बाद पी कैपिटल में और बाकी सभी स्मॉल में आप लिख सकते हैं आप, ठीक है, जैसा कि आपकी आपकी ई बुक में दे रखा है ये, ठीक है। चलिए तो अब हमने क्या किया, यहाँ पर एक हमने क्लास को डिक्लेयर किया, ठीक है, क्लास का नाम क्या है प्लेयर, प्लेयर के बाद यहाँ पर एक नेम हमने वेरिएबल बनाया जो स्ट्रिंग टाइप का है, एक्सेस मॉडिफायर प्राइवेट रखा है हमने, अब इसी वैल्यू को हम एक्सेस करना चाह रहे हैं हम, ठीक है। अब एक हमने सेट नेम के नाम से एक यूजर डिफाइंड मेथड बनाया सेट नेम के नाम से और इसमें एक आर्गुमेंट हमने पास किया स्ट्रिंग एन के नाम से, ठीक है। ध्यान रहे ये जो आप बनाने जा रहे हैं सेट नेम के नाम से ये पब्लिक होना चाहिए, कारण क्या है, मैंने आपको पहले बताया आपको मेथड नंबर वन में कि आप प्राइवेट डेटा मेंबर को एक्सेस तो कर रहे हैं आप लेकिन एक मीडिएटर की हेल्प से, एक यूजर डिफाइंड मेथड की हेल्प से, ठीक है, जिस जो जो कि वैल्यूज को रिटर्न करके फिर आपको देगा यहाँ पर, ठीक है। आपको याद होगा कि वहाँ पर मैंने जो वैल्यूज थी वो रिटर्न करा दी थी मैंने वहाँ पर, ठीक है। चलिए अब आपने यहाँ पर क्या किया कि जो सेट नेम है यूजर डिफाइंड बटन आपने आर्गुमेंट्स पास कर दिए, फिर आपने क्या किया, आपने जब आर्गुमेंट पास किया तो वो क्या लिखा आपने, स्ट्रिंग एन लिखा, स्ट्रिंग एन, कारण क्योंकि ये रिटर्न टाइप आपका वर्ड है यहाँ पर, तो आपको यहाँ स्ट्रिंग एन लिखा है आपने और यहाँ पर आपने बाद में बता दिया कि जो एन की जो वैल्यू है वो नेम में जाके स्टोर हो जाएगी, तो आपने लिखा नेम इक्वल टू एन, ठीक है, कर्ली ब्रैकेट आपने बंद कर दिया। अब ये इतना जो काम किया है वो हमारा है सेटर मेथड के लिए, क्योंकि सेटर मेथड में दो ही चीज़ आपकी होंगी, एक आर्गुमेंट पास होंगी और वैल्यूज़ को सेट करना है, तो वैल्यूज़ आप जो भी नेम में आप डालेंगे आप वो वैल्यूज़ हमारी सेट हो जाएगी, ठीक है। अच्छा अब हम बात करते हैं गेटर मेथड की, इसको पहले मैं हाइड कर देता हूँ मैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर गेटर मेथड की, गेटर मेथड में आपने क्या किया, गेट नेम के नाम से एक आपने बनाया मेथड, ठीक है, और उसका जो डेटा टाइप रखा हुआ आपने रखा स्ट्रिंग, क्या रखा आपने स्ट्रिंग, क्योंकि आप नाम एक स्ट्रिंग ही होता है उसको ही प्रिंट करना चाहते हैं आप, उसको ही प्रिंट करना चाहते हैं आप, ठीक है। चलिए और आपने क्या किया, यहाँ पर मैंने बताया था कि गेटर मेथड क्या करते हैं, वैल्यूज को रिटर्न करता है, तो यहाँ रिटर्न नेम आपने लिख दिया, ठीक है। ओवरऑल देखा जाए कि यहाँ पर एक क्लास बनाई गई है, क्लास के अंदर आपने दो मेथड्स को बता दिए, एक बताया है आपने सेटर मेथड के हिसाब से बताया, एक बताया है गेटर मेथड के, मेथड का नाम रखा है आपने सेट नेम और उसका नाम रखा है आपने गेट नेम। अब हम बात करते हैं कि इनको एक्सेस करने की बात, यहाँ पर इस समय एक्सेस करने के लिए मैंने क्या किया है कि एक और मैंने क्लास बना दिया है, ठीक है, क्लास का नाम रखा मैंने गेम, ये देखिए मैं आपके लिए ओपन कर देता हूँ यहाँ पर, ये रहा क्लास का नाम रखा मैंने गेम और यहाँ पर मेन फंक्शन मैंने डिक्लेयर कर, क्योंकि देखिए फिर वहाँ पर प्लेयर नाम से जो आपका बना हुआ है वह मेन फंक्शन डिक्लेयर नहीं किया, क्योंकि यहाँ पर मुझे ये बताना है कि डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस क्या हम प्राइवेट डेटा मेंबर्स को एक्सेस कर सकते हैं, आप आउटसाइड क्लास एक्सेस कर सकते हैं आप, यही चीज़ मुझे समझाना है यहाँ पर, इसीलिए मैंने यहाँ पर एक अलग क्लास बनाया उसमें मेन फंक्शन डिक्लेयर किया। अब जो प्लेयर नाम से आपने क्लास बना रखा है उसका हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे, ऑब्जेक्ट मैंने क्या लिखा है पी वन इक्वल टू न्यू प्लेयर, ठीक है, प्लेयर पी वन ये हो गया, इक्वल टू लगाया न्यू उसके बाद प्लेयर, ठीक है। अब हम देखें क्या करते हैं, हम
अब हम क्या करेंगे, P1 जो ऑब्जेक्ट आपने बनाया है उसी की हेल्प से दोनों फंक्शंस को बारी बारी कॉल करेंगे हम। P1.setName, अब यहाँ पर वैल्यूज को सेट करेंगे, एक मैंने वर्ड यहाँ दे दिया इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी दे दिया डबल कोर्स के अंदर, ठीक है याद है। P1.setName, setName क्या, चूंकि आपने पहले रिटर्न स्ट्रिंग एन लिख रखा आपने, ठीक है, तो यहाँ पर हमको वैल्यूज देनी पड़ेंगी, अब सेट करनी पड़ेंगी आपको। तो यहाँ मैंने एक सेंटेंस लिख दिया है इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। अब चूंकि आपको गेट नेम का यूज़ करना है तो मैंने क्या लिखा है यहाँ पर, यहाँ मैंने लिखा P1.getName और इसकी जो वैल्यू है n में जाके मैंने स्टोर कर दी, ठीक है। n क्या है, स्ट्रिंग टाइप का वैल्यू है ये, ठीक है। और उसके बाद n को ही मैंने यहाँ पर प्रिंट कर लिया, देखिए मैंने लिखा है system.out.println प्लस n, ठीक है। अब इसी प्रोग्राम को आपको रन करना है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ गेटर और सेटर मेथड इतनी डिटेल से उम्मीद करता हूँ किसी ने ही बताया होगा, आप मेरे इस वीडियो में ही पाएंगे आप, ठीक है। सो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप पूरा एंड तक जरूर देखें, किसी भी पार्ट को स्किप नहीं करेंगे आप, ओके स्टूडेंट्स। तो इस चीज का ध्यान रहे। सो स्टूडेंट्स नाउ इट्स टाइम टू हैव द कंपाइलेशन, रन करते हैं हम, राइट क्लिक किया, रन फाइल पे गए, चलिए कुछ देर वेट करते हैं। नाउ स्टिल सी द आंसर, प्लेयर देम इक्वल टू इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, देखिए आपके सामने यहाँ आंसर आ गया। सो यहाँ पर हमने क्या किया है, यहाँ पर प्राइवेट मेंबर्स को हमने एक्सेस कर लिया, कैसे, गेटर और सेटर मेथड थे। तो मैं ये था आपका मेथड नंबर 2। इससे पहले आपने मेथड नंबर 1 देखा जिसमें कि आपने ये समझने की कोशिश की कि एक मीडिएटर है जो यूजर डिफाइंड मेथड है उसकी हेल्प से हम कैसे एक्सेस करेंगे हम। दोनों में बहुत ही माइन्यूट सा अंतर है, लगभग एक जैसा है लेकिन एक माइन्यूट अंतर है। आप कर क्या रहे हैं, यहाँ पर आप जो डेटा मेंबर का जो कंट्रोल एक्सेस है एक किसी और को आप दे रहे हैं, किसी एक मेंबर फंक्शन को दे रहे हैं हम। ये जो कंट्रोल एक्सेस देने का काम है वो गेटर और सेटर मेथड करते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। सो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही, और उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरा वीडियो समझ में आया होगा। इन केस इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ क्वेरी, एनी काइंड ऑफ क्वेश्चन, यू कैन कम टू मी, यू कैन जस्ट कॉन्टेक्ट मी बाय व्हाट्सएप और बाय यूजिंग द यूट्यूब कमेंट, ओके स्टूडेंट्स। सो कीप स्माइलिंग एंड बी हैप्पी, ओके स्टूडेंट्स। सो आई होप यू हैव एबल टू अंडरस्टैंड दैट हाउ यू आर गोइंग टू एक्सेस द प्राइवेट मेंबर्स फ्रॉम द आउटसाइड द क्लास, राइट। बट स्टूडेंट्स मे बी यू आर हैविंग सम काइंड ऑफ डाउट्स, सम काइंड ऑफ क्वेश्चंस, सो इट्स टाइम टू आस्क योर क्वेश्चंस बाय यूजिंग योर यूट्यूब कमेंट, बाय यूजिंग योर व्हाट्सएप, राइट। And one more thing I just want to say here, if you watch the all three video related to constructor, access modifier and data set, you are trying to correlate with each other so that you can make a better program in comparison of others. Try to enhance your logic, try to upgrade your logic by doing a lot of practice. जितना ज्यादा आप प्रोग्राम बनाएंगे उतना ज्यादा आपको समझ में आएगा, उतनी ज्यादा लॉजिकल स्किल्स आपकी अलग होगी। और जब आप टेम्पलेट शो करने के बाद आप हायर क्लासेस में जाएंगे तो वहां आपको इन सब चीजों में आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, एडवांस चीजों को आप जल्दी जल्दी ग्रैप करेंगे। सो स्टूडेंट्स इट्स टाइम टू फिनिश अप दिस वीडियो एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड आई रिक्वेस्ट यू कीप वॉचिंग द अदर वीडियोस, okay, and if you didn't subscribe till now my channel then please subscribe it, and if you like it please give a like and share the video to the other of your friends. So students right now one more time thank you so much and we will meet in next video, thanks again.